गाइस, क्रोकोडाइल के मुंह में अगर उसका शिकार आ जाए तो वो उसे छोड़ता नहीं है, वो उसे कच्चा चबा जाता है। लेकिन दुनिया में एक ऐसा बर्ड है जो अगर उसके मुंह में आके बैठ जाए फिर भी क्रोकोडाइल उसे कभी कुछ नहीं कहता। इस बर्ड का नाम है इजिप्शियन प्लोवर बर्ड। पर क्वेश्चन ये है कि क्रोकोडाइल उसे क्यों हार्म नहीं करता। मैं बताता हूँ। ये बर्ड क्रोकोडाइल के मुंह में फंसे खाने को खा लेता है, जिससे इसकी भूख मिट जाती है और क्रोकोडाइल के दांत भी साफ हो जाते हैं। इसी वजह से क्रोकोडाइल इसे कभी कुछ नहीं कहता और ये पक्षी निडर होकर इसके दांतों पे आकर बैठ जाता है। फॉर दिस इंफॉर्मेशन लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।